أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين محترم سامعین اکرام میں نے آپ لوگوں کے سامنے قرآن کریم کی سورہ انبیاء کی آخری آیتیں تلاوت کی آیت نمبر 106 اور 107 جس میں آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ خاتم النبیین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بلند و بالا اور تمام نبیوں سے برتر رحمت للعالمین ہونے کا اللہ تعالیٰ تذکرہ فرمایا ہے. یہ سورہ انبیاء آیت نمبر 107 میں ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اور یہ آیت مبارکہ بہت مشہور و معروف ہے, اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ تمام جہانوں کا اور ساری کائنات کا رحمت اور رسول ہونے کا اعلان فرمایا ہے. کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں. آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی انبیاء علیہ السلام آئے وہ ایک ایک قوم اور ایک ایک قبیلے کے لیے تھے, اور ایک ایک علاقے کے لیے, ایک ایک ملک کے لیے نبی بن کے آئے. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام کائنات عالم کے, یعنی ساری کائنات کے لیے بلکہ عالموں کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں. جس طرح اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے, تمام عالموں کا رب ہے, اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں. اور یہ ماہ مبارک ربیع الاول ہے. آج ربیع الاول کی 2 تاریخ ہے, 1446 سن ہجری چل رہا ہے. تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت اسی مبارک مہینے میں ہوئی, اور ربیع الاول کے معنی ہوتے ہیں پہلی بہار, یعنی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا ساری کائنات کے لیے بہار کا باعث ہے, رحمت کا باعث ہے, برکت کا باعث ہے. اور اسی لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام کائنات کے لیے رحمت ہیں, تمام انسانوں کے لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کا سمندر بن کے آئے ہیں. تو یہ تذکرہ اللہ تعالیٰ یہاں بیان فرما رہا ہے. اور اس سے پہلے ایک آیت جس میں اللہ تعالیٰ تذکرہ فرمایا ہے, وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِي الصَّالِحُونَ, اور ہم نے
لکھ دیا ہے زبور میں ذکر کے بعد، ان الارض یرثھا عبادی الصالحون، یعنی روئے زمین کے جو وارث ہے وہ صالحین یعنی ہوں مسلمان حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ جس طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالم کے لیے ہے، اور اسی طرح ایک مسلمان بھی تمام عالم کے لیے ہے، پوری روئے زمین مسلمان کے لیے مسلح بنائی گئی ہے، الارض کلہا لہو مسلح، یعنی تمام روئے زمین حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسلح جائے نماز بنائی گئی ہے۔ تو جو رحمت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عطا کی گئی ہے وہ رحمت امت کے لیے ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ روحانی ورثہ تمام امت کے لیے ہے، اور ساری امت کائنات عالم کی رہبری کرنے کے لیے ہے، تمام انسانوں کی خیر اور ان کی برکت کی فکر کرنے کے لیے ہے، اور برائیوں کو مٹانے کے لیے ہے، اور اچھائیوں کا امر کرنے کے لیے، حکم کرنے کے لیے ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بیان فرماتا ہے، وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، میں نے تم کو بہترین امت بنایا ہے اس لیے کہ تم برائیوں کو مٹانے کے لیے اور بھلائیوں کو قائم کرنے کے لیے بنائی گئی ہو۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام کائنات کے عالم کے رحمت ہیں، تو امت کو بھی اللہ تعالیٰ یہاں پر تمام انسانوں کے لیے اخرجت للناس فرمایا ہے، اور یہ مرتبہ کسی نبی کی امت کو عطا نہیں کیا اللہ تعالیٰ، جبکہ نبیوں کو ہی اللہ تعالیٰ مخصوص قوم کے لیے دنیا میں بھیجا، تو ان کی امت تمام انسانوں کے لیے کس طرح ہدایت کا باعث ہو سکتی ہے؟ اور وہ ساری امتیں ایک ایک وقت اور ایک ایک علاقے کے لیے تھی، تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان نبیوں کو بھی ایک ایک قوم اور ایک ایک قبیلے کے لیے مخصوص کر کے بھیجا۔ مثال کے طور پر عیسیٰ علیہ السلام انجیل میں بیان فرماتے ہیں کہ میں بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے لیے آیا ہوں، یعنی بنی اسرائیل کے لیے میں نبی بن کے آیا ہوں۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ تمام نبیوں کو مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہاد، ہم نے ہر ایک قوم کے لیے ایک ایک ہادی کو بھیجا ہے۔ لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر اللہ تعالیٰ تذکرہ فرما رہا ہے کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، نہیں بھیجا ہم نے آپ کو مگر تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر۔ یعنی اس طرح جو نبیوں کو اللہ تعالیٰ ایک ایک قبیلے کے لیے، ایک ایک قوم کے لیے بھیجا تھا، ایسا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بھیجا۔ جس طرح سورج تمام کائنات کو روشن کرنے والا ہے، اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات کو روشن کرنے والے ہیں، اپنے نور سے، اپنے علم و عرفان سے تمام انسانوں کو منور کرنے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم میں، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے کافی اور تمام انسانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا وبشرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا ہے، شاہد کے معنی گواہی دینے والا، اور شاہد کے معنی امام کے ہوتے، شہید کے معنی امام کے، قوموں کے امام بنا کے بھیجا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور بشارت دینے والے، اور نذیر بنا کے بھیجا، ڈرانے والے بنا کے بھیجا،
کیونکہ جس طرح بچوں کو ڈرانے کا حق باپ کا ہوتا ہے اور شاگرد کو ڈرانے کا حق استاد کو ٹیچر کو ہوتا ہے، دوسرا غیر ذمہ دار انسان ڈرا نہیں سکتا، اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام عالم کو رحمت بانٹنے کے لیے بھیجا تو ڈرانے کا حق بھی آپ کو ہی ہے۔ اور سراج منیرہ یعنی چمکدار سورج بنا کے اللہ تعالیٰ بھیجا، تو سورج ایک علاقے کے لیے نہیں آتا، اب سورج سے لوگ اگر پردہ کر کے ہٹ کے چھپ کے اگر اس کی روشنی سے محروم ہے تو الگ بات ہے، لیکن سورج تو پوری کائنات کو روشنی دینے کے لیے آیا۔ اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ میں آئے، لوگ یہ سمجھتے کہ یہ عربستان کے لیے نبی بن کے آئے، یعنی عرب میں آئے، عرب لوگوں کے لیے آئے، عربی زبان میں آئے، تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عربستان میں آئے، مکہ معظمہ میں آپ پیدا ہوئے، اسی ربیع الاول کے مقدس مہینے میں پیدا ہوئے، لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف مکہ کے لیے عرب کے لیے نہیں ہے، بلکہ آپ کا اعلان کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم میں، قل کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایھا الناس، اے لوگو، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہ میں تم تمام انسانوں کے لیے اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں۔ تو انسان کسی ایک جگہ پیدا ہوتا ہے لیکن وہ اپنے اصول اور اپنے قانون اور اپنے عالمگیر اصولوں کی وجہ سے وہ ساری دنیا کا لیڈر یا ساری دنیا کا رہنما بن جاتا ہے۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پیدا تو مکہ مکرمہ میں ہوئے لیکن آپ کے جو عالمگیر اصول ہے، قرآن کریم کا جو عالمگیر پیغام ہے، اس سے آپ تمام عالم کے انسانوں کا درد اپنے اندر رکھتے ہیں اور سارے انسانوں کو رحمت بانٹنے کے لیے آئے ہیں۔ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کالے گورے، امیر غریب یا کسی جو ہے عرب یا عجم کے لیے نہیں، بلکہ سارے انسانوں کے لیے رحمت کا سمندر بن کے آئے۔ تو گویا کہ یہاں پر جو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور آپ کی امت تمام انبیاء کی وارث ہے، وارث انبیاء، سارے نبیوں کا جو روحانی فیض تھا، تمام نبیوں کے جو تعلیمات تھے، وہ قرآن کریم کے اندر موجود ہے، اور امت مسلمہ وہ تمام نبیوں کے عمل کو اختیار کی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا یہ اسلام تمام مذہبوں کا جامع ہے، اور قرآن کریم تمام آسمانی کتابوں کی جامع ہے، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں کے جامع ہیں۔ اس لیے ایک بزرگ فرماتے ہیں، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، آنچ خوباں ہما دارند تو تنہا داری، یعنی یوسف علیہ السلام کا حسن اور عیسیٰ علیہ السلام کی روح اور موسیٰ علیہ السلام کا ید بیضہ، جو آپ کا دست جو ہے نا ہاتھ چمکدار ایک روشنی والا تھا، وہ تمام خوبیاں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک واحد وجود میں موجود ہیں۔ بلکہ یہی نہیں، تمام نبیوں کے تجلیات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے تمام انبیاء تولد ہوئے ہیں، تمام انبیاء آپ کے نور سے پیدا ہوئے ہیں۔ اسی لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انا من نور اللہ وکل شیء من نوری، انا من نور اللہ، یعنی جو ہے میں اللہ کے نور سے ہوں،
और तमाम कायनात मेरे नूर से है। और अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को पैदा किया है। तो जब सबसे पहले आपका नूर है और आपके नूर से तमाम कायनात पैदा हुई, लोह कलम पैदा हुए, आसमान और ज़मीन का वजूद आपके नूर से है, तमाम इंसान आपके नूर से है, तो अंबिया अलैहि सलाम भी आपके नूर के तजल्लियात हैं, आपके नूर के ज़र्रात हैं। इसीलिए हज़रत मौलाना सिद्दीक़ दीनदार चंदबसर साहब क़िबला आप फरमाते हैं, आपके नूर से तमाम अंबिया अलैहि सलाम पैदा हुए। तो आप फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से तमाम अंबिया पैदा हुए, रोज़ अज़ल से आपका नूर मौजूद है। तो इसलिए कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बायस तख्लीक़े कायनात ही नहीं बल्कि बायस तख्लीक़े अंबिया हैं। आपके नूर से तमाम कायनात पैदा हुई है। तो शेर आपकी जो है ना अशार में शेर है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम पैदा हुए। तो बहरहाल यहाँ पर जो है हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ़ एक कौम एक कबीले के लिए है बल्कि तमाम कायनात आलम के लिए आपका वजूद है। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप जो है निशानात अगर देखेंगे तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलवा फरोज़ी से पहले तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत दिए। तो आप फरमाते हैं कि आप हादी रहे, हज़रत मौलाना सिद्दीक़ दीनदार साहब क़िबला का जो है ना शेर बयान फरमा रहे हैं, आप हादी रहे हर वक्त नबी मुरसल के, रुश्द देने का रहा अजली व अबदी ओहदा। आप हादी रहे हर वक्त नबी मुरसल के, तमाम नबियों को रास्ता बताने वाले रहबरी करने वाले आप ही थे। और खिज़र अलैहिस्सलाम का जो वाक़िया कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला बयान फरमाता है, तो वो खिज़र अलैहिस्सलाम कौन है? वो खिज़र दरहक़ीक़त हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्योंकि खिज़र के माने खिज़रों के माने हरा, हरी गुंबद वाले, हरा अमामा, हरा झंडा लेकर दुनिया में आने वाले वह सिर्फ़ हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। खिज़र के लफ्ज़ से ही उसका पता चलता है कौन है खिज़र, वही गुंबद खिज़रा वाला। खिज़र का लफ्ज़ जो है यह बता रहा है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिज़र बनकर तमाम नबियों की रहबरी करने के लिए आप वजूद रूहानी वजूद से, आपके वजूद रूहानियत से जो है आप दुनिया के तमाम अंबिया की रहबरी करते थे। और जो भटके हुए लोग हैं उनकी रहनुमाई करने के लिए हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूहानी वजूद से आप मौजूद हैं। हर ज़माने में आप रहबरी फरमाने वाले हैं, ना सिर्फ जो है माजी में अंबिया अलैहिस्सलाम की रहबरी फरमाए बल्कि मुस्तकबिल में तमाम औलिया अल्लाह, जितने भी बड़े बड़े औलिया उज़्ज़ाम हैं, बड़े बड़े गौस हैं, कुतुब है, अब्दाल हैं, इन तमाम की रहबरी करने वाले हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है। क्योंकि आप हयातुन नबी है, आपका वजूद दायम और कायम है। जब कायनात नहीं थी उस वक्त जो है ना आपका वजूद था, तो आज जो है आपका वजूद किस तरह जो है ना गायब हो सकता है, यानी किस तरह जो है ना आपका वजूद ख़त्म हो सकता है? आपके रूहानी वजूद को देखने के लिए इंसान चश्मे बसीरत हासिल करने की ज़रूरत है। इसलिए अल्लामा इक़बाल फरमाते हैं, दिले बीना भी कर खुदा से तलब, आँख का नूर दिल का नूर नहीं। हमारे जो ज़ाहिरा आँख है उससे नज़र नहीं आता, बल्कि हमारे रूहानियत की आँखें, दिल की आँखें, मारिफत की आँखें हमारे अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। एक शायर फरमाते हैं, आसान नहीं तालिब दीदार मोहम्मद का, असहाब मोहम्मद के आँखों की ज़रूरत है। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने के लिए सहाबा इकराम के जैसे आँखें अपने अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। वो रूहानी नूर अगर आपके अंदर पैदा हुआ तो आज हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको नज़र आते हैं। इसलिए जितने औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन है वो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार, अपने रूहानी आँखों से दीदार कर चुके हैं। और आज भी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों के लिए
متقی پرہیزگار لوگوں کے لیے اپنا دیدار کرانے پر قادر ہیں۔ تو جس طرح اللہ کو دیکھنے کے لیے روحانی آنکھوں کی ضرورت ہے، اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے روحانی آنکھوں کی، روحانی چشم بصیرت کی ضرورت ہے۔ اور ایک جگہ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اٹھا کے رکھا ہے آسماں پر تو نے آئے واعظ، خدا وہ کیا ہے جو بندوں سے اعتراض کرے؟ خدا بندوں سے دور نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں بندے کے شعرق سے بھی زیادہ قریب ہوں، اور جو نیک بندے ہیں وہ مجھے جو ہے نا دیکھنے والے ہیں، مجھے جو ہے اپنے نظروں سے دیکھتے ہیں۔ تراہم ینظرون الیک وہم لا یبصرون، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ظاہرہ جو ہے نا آنکھوں سے جو لوگ دیکھ رہے تھے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تراہم ینظرون، ان کی نظر آپ کی طرف ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن وہ آپ کو دیکھ نہیں سکتے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سب دیکھ رہے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ فرمایا کہ وہ آپ کو دیکھ نہیں سکتے۔ تو جس طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معرفت کی آنکھوں سے دیکھنے کی ضرورت ہے، اسی طرح اللہ کا بھی اگر دیدار کرنا ہے تو چشم بصیرت کی ضرورت ہے۔ تو جس طرح اللہ غیب میں ہے اور اس کو جو ہے نا دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرما رہے کہ وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، چند چہرے ایسے تر و تازہ رہیں گے، ایسے منور رہیں گے، وہ آپ کے اپنے رب کو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اسی لیے تو موسیٰ علیہ السلام اللہ سے التجا کرے، ربی ارنی، اے اللہ مجھے، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرمایا کہ میں نظر نہیں آنے والا ہوں، میں نظر نہیں آنے والا ہوں، تم کیوں جو ہے نا سوال کرے، یہ نہیں فرمایا اللہ تعالیٰ، بلکہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، لن ترانی، تم نہیں دیکھ سکتے، یعنی میں نظر آنے والا تو ہوں لیکن تمہارے آنکھوں کے اندر وہ طاقت نہیں ہے کہ تم جو ہے نا مجھے دیکھ سکو۔ تم اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو پہلے ویسی چشم بصیرت جو ہے نا پیدا کرو۔ تو جب ضد کریں تو اللہ تعالیٰ جو ہے اپنا تجلی ایک پہاڑ کی طرف جو ہے نا اپنی تجلی ڈالا، او خر موسیٰ صائقہ، موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ تو مطلب یہ ہے کہ اللہ تو نظر آنے والا ہے لیکن دیکھنے والے بندے کی آنکھ صحابہ کی طرح ہو۔ تو یہاں پر جو ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روز ازل میں تھے اور ابد تک رہیں گے، ہمیشہ آپ کا وجود باقی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ظاہرہ جو وجود ہے، آنکھ ہیں، پیر ہیں، ہاتھ ہیں، اسی کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود سمجھ رہے ہیں۔ آپ کا وجود روحانی وجود ہے، ظاہرہ دیدار یا ظاہرہ جو ہے اسلام کو مکمل کرنے کے لیے 1400 سال پہلے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تولد ہوئے۔ حضرت بی بی آمینہ، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے آپ جو ہے نا ظاہر آپ جو ہے نا پیدا ہوئے، لیکن آپ کا روحانی وجود روز ازل سے موجود ہے۔ اس لیے تمام نبیاں، تمام انبیاء علیہ السلام آپ کے نور سے پیدا ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان تمام نبیوں سے، اللہ تعالیٰ عالم روحانیت میں میثاق لیا کہ میں تم سب کے بعد ایک تمہارے امام، تمہارے رہبر، رہنما، خاتم النبین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجنے والا ہوں۔ وَإِذَا قَضَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ، میں تم سب کے بعد ایک نبی کو دنیا میں بھیجنے والا ہوں، اور ان کے آنے کے بعد تم ضرور بہ ضرور ان پر ایمان لانا ہوگا، اور ضرور بہ ضرور ان کی مدد کرنی ہوگی، ان کی خدمت کرنی ہوگی۔ تو تمام انبیاء علیہ السلام یہ اقرار کیے کہ ضرور ہم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے اور ان کی مدد کریں گے۔ قالو اقررنا، تمام انبیاء علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ قالو اقررنا، ہم ضرور جو ہے اقرار کرتے ہیں کہ ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے۔ اس لیے تمام نبیوں کی مقدس کتابوں میں اگر دیکھیں گے
तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा, ज़िंदगी के तमाम हालात, आप कब पैदा होंगे, कौन सी तारीख रहेगी, कौन से इलाके में आप जो है ना पैदा होंगे, ये सब जो है हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले उनकी मज़हबी किताबों में लिखा हुआ है। ईसा अलैहि सलाम फरमाते हैं इंजील में कि मेरा जाना बहुत ज़रूरी है, जब तक कि मैं नहीं जाऊंगा, वो बाग का मालिक, वो ताकिस्तान का मालिक यानी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं आएंगे, मैं जाऊंगा तो वो रूहुल कुद्दूस को अल्लाह जो है ना भेजने के लिए मैं जाकर जो है ना मैं इल्तिजा करूंगा कि अल्लाह ताला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजे। तो लिहाजा ईसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद 570 साल के बाद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की सरजमीन पर आप जलवा फरोज होते हैं। ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले बेचैनी से हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार कर रहे थे कि वो नबी आने वाला है, बाग का मालिक आने वाला है, रूहुल कुद्दूस आने वाली है, ताकिस्तान का मालिक आने वाला है, और वो मक्के के जो है पहाड़ियों में, फारान की पहाड़ियों में आपकी जो है ना आमद होने वाली है। ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले ईसाई बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे। लिहाजा कुरान करीम में अल्लाह ताला सूरह सफ में बयान फरमाता है कि मिन बाद इस्माहु अहमद, ईसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे कि मेरे बाद अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले। और यहूदी इंतज़ार कर रहे थे कि मूसा अलैहिस्सलाम जो है ना फरमाते हैं कि मेरे बाद जो है एक अल्लाह ताला नबी को जो है ना बर्पा करने वाला है, और जो कलाम अल्लाह ताला मुझे अता किया था वही कलाम जो है ना बयान करने वाला है, और अल्लाह जो उसके मुंह में डाले वही बातें तुमसे बताने वाला है। तो लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ये जो है ना बशारत देकर ये जो है ना इतला कर दिया था कि मैं तेरे बाद एक तुझ जैसा नबी जो है ना बर्पा करने वाला हूँ, और वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहेंगे, जो कुछ कहेंगे मैं जो है ना उनको जो अता करूँगा वही जो है बात करेंगे। तो लिहाजा कुरान करीम में आता है, अल्लाह ताला फरमाता है कुरान करीम में, मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुहा, ये सूरह नजम की आयत है। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही बात कहते हैं जो अल्लाह की वही होती है। सैकड़ों साल पहले बशारत जो है तौरात के अंदर और इंजील के अंदर खुले तौर पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निशानात बताए गए, तो बेचैनी से इंतज़ार करते थे, यहाँ तक कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार में वो लोग आकर मदीने में बस गए थे, अरब के जो ना इलाक़ों में बस गए थे कि यहाँ पर वो नबी आखिर ज़मा आने वाले हैं। अब बताइए, यहूदी मदीने में आके बसे, ईसाई मदीने में आके बसे, और अरब के इलाक़ों में जहाँ हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं वहाँ पर निशानात और बयानात लेके बैठे, और जब हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो कसरत से लोग ईमान लाए, इनकार भी करे लेकिन ईमान लेके आए हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। बहुत से यहूदी कलमा पढ़ के मुसलमान हुए, और मदीने में कुरान करीम में जो है अल्लाह ताला जिक्र किया है कि यहाँ पर जो है कौम तुब्बा, एक जो है ना बहुत बड़ा बादशाह था, यमन का रहने वाला था, और वो जब मदीने में आया तो वहाँ पर उनसे जंग करने, क्योंकि जिधर जो है ना जिस मुल्क को जाता था वो मुल्क जो है ना फतह कर लेता था, बहुत बड़ा जो है ना बादशाह था यमन का, तो वो जब जो है हज़ारों लाखों की फ़ौज के साथ आया, मदीने के लोग मुकाबला करने लगे, तो वो जो है उनका एक ऐसा अनोखा अंदाज देख के वो जो तुब्बा हुमैरी है वो परेशान हो गया। मदीने के लोग दिन में जो है तुब्बा हुमैरी से मुकाबला करते थे, जंग लड़ते थे, और जब शाम के वक्त जंग जो है ना जंगाए कायदा होता था, शाम होते ही दोनों तरफ की जो है ना फौजें जंग बंद कर देते थे, दूसरे दिन लड़ते थे। जब जंग बंद हो गई तो उसके बाद वो जो लोग मदीने के थे वो जो है ना बकरे ऊँट काट के उनको दावत करते थे, दिन में लड़ रहे और रात में उनकी दावत कर रहे। तो वो बादशाह हैरान हो गया, अरे ये कैसे किस्म के लोग हैं, हमारे से दिन में लड़ रहे, लड़ने में कोई कमी नहीं कर रहे, सरेंडर भी नहीं हो रहे, और शाम में जो है ना हमारी दावत कर रहे।
तो पूछा क्या बात है, ऐसा क्यों कर रहे तुम लोग? तो उसमें जो है एक बड़ा जो बुज़ुर्ग था मदीने में अंसारी जो है ना कबीले का, उन्होंने आके बोला कि ये जो है ना तुम हमारे शहर पे हमला कर रहे, हमारे इलाके पे, इसलिए हम मुकाबला करना ये हमारा फ़र्ज़ बनता है, और तुम हमारे मेहमान हैं इसलिए हम तुम्हारी मेहमान नवाजी करना ये हमारे पे फ़र्ज़ है। तो बहुत मुतासर हुआ उन्हें कि दुश्मनों से भी जो है लोग जो है मेहमान नवाजी कर रहे। बोले आखिर है कौन ये लोग? तो उसके बाद एक जो ना बुज़ुर्ग जो उसमें से था वो बोला कि यहाँ पर इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं, यह हमारी किताबों में लिखा हुआ है, इसलिए हम उनके इंतज़ार में यहाँ पर बैठे हुए हैं। और जो है ये जो मदीना है, यह मदीना मुनव्वरा, यहाँ पर उनकी आरामगाह होने वाली है। तो जैसा ही ये सुना तो वो इतना मुतासिर हुआ। मुतासिर होने के बाद जो है वो 400 जो है ना मकानात वहाँ पर बना के अपने बड़े जो बुज़ुर्ग लोग थे उसकी जो फ़ौज में उनको वहाँ जो है बिठा दिया, बसा दिया, और एक डबल जो है ना फ्लोर यानी जो है ना डबल माले वाला एक जो है ना बंगला बना के ऊपर के जो रूम में एक लेटर ख़त लिख कर रखा कि ए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए आखिरी नबी, तुम जो आने वाले हैं, तुम कब आने वाले हैं ये मुझे पता नहीं है, लेकिन मुझे ये इरफान हुआ है कि आप इस शहर में आने वाले हैं, जब आप आएंगे तो मैं आप पर ईमान लाऊंगा, मेरा ईमान कबूल कर लीजिए और मेरी कौम को नजात का रास्ता बताइए। तो वो लेटर लिखकर जो है ना उस संदूक में रखा, तो तुबा हुमैरी के गुजरने के 1000 साल के बाद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर आए। आने के बाद जो है पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो किस बहुत से लोग बुला रहे थे कि या रसूलल्लाह हमारे घर पे आइए, हमारे घर पे आइए। तो वो देखकर जो है क्योंकि किसी एक को पसंद करेंगे तो दूसरे नाराज़ हो जाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये जो मेरा ऊँट है, वो ऊँट जो है ना कस्बा, उस ऊँट का नाम था, ये ऊँट जो है ना मैं छोड़ देता हूँ, जिसके घर के सामने ये ऊँट जाके बैठेगा मैं उसका मेहमान रहूँगा। तो वो ऊँट जो है उसी घर के सामने जाकर बैठा जहाँ पर ये तुबा हुमैरी का ख़त जो है ना उस घर में रखा हुआ था, और उस घर के निगेबान उस पर जो है हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। तो जब यूँ वो ख़त मंगाया गया तो 1000 साल पहले जिस तरह लिखा हुआ था उसी तरह मिनो अन जो है ना वो महफूज जो है ना ख़त था। वो देखकर कई लोग जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, और अंसारी ख़ास जो है ना यही जो है निगरानी के लिए वहाँ पर बैठे हुए थे। दीगर जो है ना अक़वाम के यहूदी ईसाई तमाम जो है ना कबीले के लोग थे। तो लिहाजा हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बशारतें हैं हज़ारों साल पहले, बताइए किसी नबी की इस तरह जो है ना तमाम दुनिया के किताबों में बशारतें नहीं हैं जिस तरह हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारतें हैं। और इसी तरह हिंदुस्तान के मुक़द्दस किताबों में, यहाँ के वेदों में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक लिखा हुआ है, अहमदी पितो परी मदा मरतस से जाग रहा, उनका नाम अहमद होगा, जिस तरह कुरान में जो है ना अहमद लिखा हुआ है, इसी तरह यहाँ के सामवेद के अंदर अहमद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक लिखा हुआ है। अब वहाँ पर सहाबा इकराम, खुद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर घर जाके वहाँ के बड़े बड़े देवस्थानों में जाके और वहाँ के बुतखानों में जाके चर्चों में जाके इस्लाम का पैगाम दिए, और उनके पास जो बशारतें लिखे हुए थे वो पढ़ पढ़ के जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाए, जिसकी वजह से 23 साल के अंदर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम रुए अरब के जो है ना मानने वाले, तमाम अरब और अजम दूसरे इलाक़ों से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लोग ईमान लेके आए और कलमा पढ़ के मुसलमान हुए। तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन हैं, तो तमाम आलम के लोगों को इस्लाम का पैगाम देना हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। ऐसा कोई दीन नहीं है जिसका जिक्र तमाम दुनिया के किताब मुक़द्दस किताबों में मौजूद हो। तो इसलिए यहाँ के किताबों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना कसरत से जिक्र है, आप अगर सुनेंगे और तहकीक करेंगे तो हैरत ज़दा हो जाएंगे हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
हार व नशान को यहाँ की किताबों में बताया गया है। कलमे तैयबा यहाँ की किताबों में लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। कितनी बड़ी बात है, हम क्या समझ रहे हैं, हमारे नबी, प्यारे नबी, हमारे नबी, हमारे नबी नहीं बल्कि तमाम इंसानों के नबी हैं। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि रहमत लिल आलमीन, सिर्फ मुसलमानों के नहीं बल्कि तमाम इंसानों के नबी, तमाम इंसानों के रसूल बन के हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम जो है ना लिंगायतों को, ब्राह्मणों को और जो है ना बुद्धियों को, जैनियों को, तमाम इंसानों तक यह हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम पहुँचाएँ। जिस तरह वहाँ पर बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे, हिंदुस्तान के अंदर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेचैनी से इंतज़ार कर रहे, लेकिन हम जबान नहीं समझने की वजह से क्या समझ रहे, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार में नहीं किसी और के इंतज़ार में बैठे हुए हैं समझ। यहाँ के लोग खासकर कर्नाटक के अंदर जगत गुरु के निशानात लेकर जो है ना बैठे हुए हैं। जगत का गुरु, जगत के गुरु की क्या माने, जगत बोले तो दुनिया, बच्चे बच्चे को समझ में आता, जगत बोले तो दुनिया वर्ल्ड, और गुरु बोले तो सारे जगत का गुरु, सारे कायनात का गुरु वो कौन है, सिर्फ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई नबी सारी दुनिया के लिए नहीं है, हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी कायनात के लिए, सारी दुनिया के लिए आए। अब यह पैगाम पहुँचाना किसकी जिम्मेदारी है, हमारी मुसलमानों की जिम्मेदारी है। अगर हम किसी लिंगायत स्वामी को समझाएंगे तो बेचैनी से जो है इस्लाम के दामन में जो है ना, इस्लाम के दायरे में आने के लिए तैयार है, और इसी वजह से तो हिंदुस्तान के अंदर जो करोड़ों मुसलमान हैं, यह औलिया अल्लाह का जो है ना फैज़ है कि जाकर जो है ना मंदिरों में, गिरजाघरों में, उनके जो है ना बुतखानों में जाके इस्लाम का पैगाम पहुँचाए, जिसकी वजह से आप और हम मुसलमान हैं। तो सिर्फ मस्जिदों में जलसे करके खुश होना, बड़े बड़े मीलाद मना के जुलूस निकाल के खुश होना, इससे जो है हमारा हक अदा नहीं होता। हमारा हक उसी वक्त अदा होता है जिस तरह औलिया अल्लाह बुतखानों में जाके उनको बताए कि तुम्हारे पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और उनका कलमा तुम्हारे मंदिरों में लिखा हुआ है, तुम्हारी किताबों में लिखा हुआ है। वो हिम्मत करके आगे बढ़े, हम बड़े बड़े जो ना देख लगा के खाना खिलाना चाहते हैं, दौलत अपने आका पे लुटाना चाहते हैं, हमारी जान आका के कदमों पे निछावर करना चाहते हैं, तो ये काम करो जिससे जो है ज़मीन व आसमान कायम रहने तक अल्लाह ताला तुम्हारे नाम को रोशन रखेगा, तुम्हारी आल औलाद में औलिया अल्लाह पैदा करेगा। इससे बढ़ के आका की मोहब्बत, इससे बड़े बड़ी कुर्बानी क्या है बताइए। एक देवल में जाके उसको समझाएं कि भाई तुम जो जगत गुरु का इंतज़ार कर रहे, वो जगत के गुरु आका नामदार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिनकी माँ का नाम यहाँ के किताबों में लिखा हुआ है कि उनकी माँ का नाम अमीना होगा, उनके बाप का नाम अब्दुल्ला होगा, और वो अरबस्तान रेतले इलाके में पैदा होंगे, और जिस मक्का का बतुल्ला जहाँ पर जो है ना आप पैदा होंगे उसका जिक्र लिखा हुआ है अयोध्या, जहाँ पर जो है ना युद्ध नहीं होगा, जहाँ पर जंग व जिदाल नहीं होगा। अब दुनिया में जहाँ पर जंग को अल्लाह ताला मना किया है सिवाय जो है काबतुल्लाह के, कोई ऐसी सरजमीन नहीं है जहाँ पर युद्ध करना, जंग करना, जिहाद करना ममनू है, मना कर दिया अल्लाह ताला। हरम में चूंटी मारना भी गुनाह है, जू को मारना भी वहाँ पर जो है ना गुनाह है। ऐसा मन का मुकाम जहाँ पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होंगे, आपके 12 निकाह होंगे, यहाँ के किताबों में पुराणों के अंदर लिखा हुआ है, आप 12 रबीउल अव्वल, 12 रबीउल अव्वल आप जो है ना, मैं पूरे हवाले हमारी किताबों के अंदर मौजूद है, आपको जो है संस्कृत में मैं श्लोक पढ़ते रहूँगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए पूरे हवाले हमारे किताबों में मौजूद है, देने के लिए तैयार है। कल की पुराण में लिखा हुआ है द्वादश्याम 10 पे 2, 10 बोले तो 10 पे 2 बोले किताब 12, द्वादश्याम शुक्ला पक्षस्य माधव मासी माधवम, ये लिखा हुआ है कि चांदनी रात में, चांदनी जो है ना महीनों में हिंदुओं के पास शुक्ला पक्ष और जो है ना कृष्ण पक्ष बोले तो अमास की रातें, यानी जो है ना अंधेरे के जो है ना दिन,
और शुक्ल बोलते हैं सफेद वाइट, यानी जो है ना चांदनी दिनों को, दो 15 दिन 15 दिन में तकसीम कर दिया है, उसका नाम रखे पूर्णिमा और अमास। तो पूनम के जो तारीखें हैं उसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होंगे। आप बताइए कब, हजारों साल पहले हमको जो है अब पैदा होने के बाद किताबें पढ़ने के बाद हमको मालूम हुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, लेकिन आपके पैदा होने से हजारों साल पहले यहाँ के वेदों में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक लिखा हुआ है। आप पैदा होते से वतन का जो है ना नाम लिखा हुआ है, और जो है अष्टचक्र नव द्वारा देवा नाम प्रयोध्या, वहाँ जो है ना एक देवाओं की बस्ती होगी, यानी नेक औलिया अल्लाह की जो है ना, यानी नबियों की नूरानी जो है ना बस्ती होगी, वहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पैदा होंगे। कल में तैयबा का जिक्र लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह मंदिरों में जो है ना लिखा हुआ है, मैं जो है मंदिरों 36 मंदिरों में मठों में हिंदुस्तान के कल में तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। आप उनकी ज़बान में समझाइए, कन्नड़ी में समझाइए, तेलुगु में समझाइए, मराठी में समझाइए, लोग जो है ये ज़बानों से नफ़रत करके, गैर कौम से नफ़रत करके, उनसे दूर रह के हम ही पाक हैं, हम ही नमाज़ पढ़ने वाले हैं, हम ही हलाल खाने वाले हैं, हम ही जो है ना मुसलमान हैं, ये गुरूर और जो है ना ये फ़ख्र में मुसलमान गैर कौमों के पास नहीं जा रहे। आज उसका नतीजा ये हो रहा है कि मुसलमानों को हिंदू बनाने के लिए, मुसलमानों को परिवर्तन करने के लिए बड़ी बड़ी संगठनें खड़े हुए हैं, जबकि उनके ही मुकद्दस किताबों में लिखा हुआ है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आखिरी नबी हैं, कल के अवतार हैं। कल के अवतार के माने होते हैं माहियल बुतलान, बुतों को मिटाने वाले। अब बताइए हर एक मामूली छोटे बच्चे से पूछिए बुतों को जो है ना कौन मिटाए, वाकए नामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काबतुल्लाह से बुतपरस्ती का खात्मा करें। आज तक जो है ना कोई बुत की तस्वीर जो है अरब के उन जो है ना मुकद्दस मकाम पे काबतुल्लाह पे, या बल्कि मस्जिदों के किसी जो है ना मेंबर के पास कोई मूर्ति नज़र नहीं आती। ये तौहीद जो है ना कायम करे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसका जिक्र यहाँ पर जो है किताबों में लिखा हुआ है, सहाबा इकराम का जिक्र लिखा हुआ है। आपके जो मानने वाले हैं वो पहाड़ों की तरह मजबूत जो है ना दिल रखने वाले होंगे। और मदीने का जिक्र जो है यहाँ के मंत्र में वेदों के अंदर है, मदीनाम सियाम शरदहा भविष्य शरदहा शतात लिखा हुआ है कि वो मदीने में आराम करेंगे, मक्के में पैदा होंगे। आपकी पहली बीवी जो है ना वो लक्ष्मी दौलत वाली औरत होगी। अगर हम ये पंडितों को जाके बैठ के बताएंगे, मोहब्बत से उनकी किताबों के हवाले देंगे, तो बताइए कितना जो है ना उनके दिलों के अंदर इस्लाम से मोहब्बत और इस्लाम की जो है ना उस उनके अंदर जो है ना चाशनी या इस्लाम की जो है ना अकीदत कितनी जो है ना उनके अंदर पैदा होगी। तो बहरहाल ये जो महीना है ये सिर्फ जो है मस्जिदों में मिलाद मनाते हुए या घरों में मीठा पका के खाना खिलाते हुए, पकाइए खिलाइए, लेकिन जो है ना सबसे बड़ा काम जो है वो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुनव्वर चेहरे को, आपकी इस जो है ना रूहानी मारिफत को, रूहानी जो है ना आपके फैज़ को उन तक पहुँचाने की ज़रूरत है। आप कर्नाटक के रहने वाले हैं, कन्नड़ी ज़बान आती है तो कन्नड़ी में जो है ना उनको समझाइए, कुरान दीजिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपकी जो है ना पूरी सवानी उम्र यानी आपकी जो लाइफ हिस्ट्री है वो जो है बायोग्राफी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीजिए, पढ़ के मुतासिर होते हैं। कई पंडित सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत यानी आपकी तारीख पढ़ के मुसलमान हुए, कई पंडित सिर्फ कुरान के जो है ना कुरान के चंद आयात पढ़ के मुसलमान हुए। हम ऐसी मुकद्दस किताब और ऐसे मुकद्दस नबी के आपके जो ना ज़िंदगी के वाक़े सिर्फ मस्जिद में सुनाते बैठे हुए हैं। ताइफ का वाक़या सुनाइए, किसी पंडित को कलेजा कांप जाता है। ताइफ में जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत्थर बरसाने वालों को फरिश्ता आसमान से उतरता है, उतर कर कहता है कि अल्लाह के रसूल, ये जो है ना जाहिल और ये जालिम आपको इतने पत्थर मार के पूरा जिस्म जो है ना आपका ज़ख्मी कर दिए हैं, अल्लाह का अर्श जलाल में है, आप हुकुम फरमाइए, ये ताइफ की बस्ती को दोनों पहाड़ों के बीच में मसाल देने के लिए मैं आया हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान क्या था, आप फरमाते हैं कि जो अल्लाह इनको तबाह करने पर कादर है, मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह इनको हिदायत दे, अगर ये ईमान नहीं लाए
تو ان کی اولاد تو مجھ پر ایمان لائے گی، میں رحمت للعالمین بن کے آیا ہوں، میں مٹانے کے لیے نہیں آیا ہوں بلکہ ان کو راہ راست پہ لانے کے لیے آیا ہوں۔ تو یہ میری قوم ہے اور مجھے نہ سمجھ کر جہالت کی وجہ سے یہ مجھ پہ حملہ کر رہے ہیں۔ اگر یہ سمجھتے تو مجھ پر جو ہے بے باک ہو کر ایمان لے کے آتے، بے چین جو ہے نہ ہو کر میرے دامن رحمت میں آتے۔ تو اسی دعا کا نتیجہ ہے آج طائف میں کوئی کافر باقی نہیں ہے، پورا طائف اسلام کے دامن میں ہے۔ تو بتائیے، اتنا سخت آقا کو زخمی کرنے کے باوجود بھی آپ ان کو جو ہے مارنا نہیں چاہتے، تباہ نہیں کرنا چاہتے، بلکہ رحمت کا پانی پلانا چاہتے ہیں۔ تو ہم جو یہاں پر اسلام کو نہ سمجھ کر جو لوگ پتھر بازی کر رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر رہے ہیں، قرآن کریم جلا رہے ہیں، کیا ہم ان تک پہنچ رہے ہیں؟ کیا ہم کو جو ہے نا ہم ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ واقعات یا آپ کے زندگی کے حالات ان کو ان کی زبان میں سنا رہے ہیں؟ نہیں سنا رہے۔ اگر سنائیں گے تو اگر جو ہے 10 مخالفت کرنے والے 2 تو لوگ ایمان کی طرف آئیں گے۔ اور ایسا ہی ہوا ہے ہندوستان میں، جتنے اولیاء اللہ کو سخت جو ہے نا مصیبت ستائے، تکلیفیں دیے، وہ لوگ بعد میں ایک ایک کر کے اسلام میں داخل ہوئے۔ خواجہ غریب نواز کو جو جادو کرنے والا، جو کہ جیپال جیسے جو ہے نا سخت جو ہے نا جادوگر، آپ کے فیض کے سامنے اپنی گردن جھکا دیتا ہے، کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہوتا ہے۔ ایسا ہی کئی جو ہے نا لاکھوں اولیاء اللہ ہندوستان کے اندر آئے۔ تو بہرحال یہ جو سیرت نبی کے جلسے ہیں، ان جلسوں میں غیر مسلموں کو بلانا چاہیے، ان کو بٹھا کے ان کی زبان میں جو ہے نا سمجھانا چاہیے۔ کتنا کھلا جو ہے کئی مرتبہ ہم بیان کرتے رہتے ہیں، یہیں جو ہے مانک پربھو جن کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، وہ ہے بندہ جو ہے بندہ، راہ نہ جانے سو ہے گندا، لا الہ سے دم کو لے کر الا اللہ میں ٹھہر جانا، محمد رسول اللہ کہہ کر نبی علی کا رمز پانا، قول ہے رسول اللہ کا روزہ نماز کرتے رہنا، اپنے دم پہ قائم رہ کے موت کے آگے مر جانا، مانک سگ ہے نبی کے در کا، باندھ لیا ہے گلے میں تاگا، تاگا ہے میرے رب کے ہاتھ میں، جدھر کو کھینچا ادھر کو بھاگا۔ کون بول رہے؟ کوئی مولانا نہیں بلکہ برہمن، شریشٹھ برہمن۔ آج ان کی گدی جو ہے نا موجود ہے، ان کی کتاب میں آج تک جو نا لکھا ہوا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ اس طرح تعریف کر رہے ہیں۔ اور حضرت علی کرم اللہ جی کے متعلق بیان فرماتے ہیں، مشکل کو پار کرو مرتضی علی، لیتے ہی نام تمہارا آئی سو بلا ٹلی، مانک ہو والی ہو تم مانک کے، دو جہاں کے بیچ سگ ہے تمہارے در کا، پھرتا گلی گلی۔ یہ جو ہے مانک پربھو کا قول ہے، ان کے کتاب میں آج تک لکھا ہوا ہے۔ بولنے کے لیے کون تیار ہے؟ جا کے سمجھانے والا کون ہے؟ اسی طرح کبیر داس، ایک بہت بڑے سنت جو ہے اتر پردیش میں گزرے ہیں، ان کے نام کا ایک ضلع بنایا گیا سنت کبیر نگر، وہ جو ہے نا بیان کرتے ہیں، بھائی رہے دو جگدیش کہاں سے آئے، کہو کون بھرمائے، وہی محمد وہی مہادیو۔ جو مہادیو ہے، نبیوں کے نبی، سب سے بڑے جو نا اوتار ہیں، وہ محمد ہے فرمائے۔ اور جو ہے یہ تلسی داس کر کے ایک جو ہے نا بہت بڑے سنت، وہ بھی اتر پردیش کے ہیں، ان کی کتاب ہے جو ہے نا سنگرام پران، ان میں لکھا ہوا ہے، اس میں لکھا ہوا ہے، جب سنگرام کا دن ہوئے بنا محمد پار نہ ہوئے۔ جب جو ہے نا سنکٹ کا، مصیبت کا، پریشانی کا جب وقت آتا ہے تو بنا محمد کے ہم نیا پار نہیں کر سکتے۔ یہ کسی مولانا کے قول نہیں سنا رہا ہوں، بلکہ یہاں پر جو ہزاروں لوگوں کی، جس ہزاروں ہندوؤں کی، جن جو ہے نا ان پر آستھا ہزاروں ہندوؤں کی، وہ جو ہے نا جو رام چرت مانس لکھے، رامائن کے بعد سب سے زیادہ مقدس پڑھی جانے والی ہندوستان کے اندر، اگر رام کے جو ہے نا چرتر پر کوئی کتاب ہے تو وہ رام چرتر مانس ہے۔ اور وہ کتاب لکھنے والے کون ہیں؟ وہ جو ہے نا کتاب لکھنے والے ہیں، یہ جو ہے نا جو ہے تلسی داس مہاراج، ان کی کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے، اور پران میں نام محمد لکھا ہوا ہے۔ تو اس طرح جو ہے آپ اگر دیکھیں گے، بے حساب بت پرستی کا جو ہے نا نام و نشان مٹا دیا، ان کے شاستروں میں کہیں بت پرستی کا ذکر نہیں ہے۔ بت پرستی کے تعلق سے بسویشر بتا رہے، کل ناگر کنڈرے حالیری امبا ویا، دٹ ناگ کنڈرے کلو کلو امبا وریا، چکڑ کے ناگ کو تم جو ہے نا دودھ ڈالتے، پیتا ناگ نکل آئے تو اس کو لاٹھی لے کے مارتے۔
ये धर्म है क्या बरे? कौन बरे? बसवेश्वर कल्लू देवरु देवरल्ल मण्णु देवरु देवरल्ल देव नन्नल्लि इरुवाग मनसरेदे कट्टिद कल्लिगे कै मुगेवा कुन्नि नोडेंदु ये पत्थर के जो है ना भगवान को पूजने वाला कुत्ते का बच्चा है। इतना सख्त तुम बोल सकते? कोई मौलाना बोल के बच सकता? लेकिन उनकी किताब में लिखा हुआ है। हम जैसा हमारे मजहब में जो है ना बुतपरस्ती का खातिमा है तो इससे ज़्यादा जो है ना उनके पास लिखा हुआ है और सख्त तरीके से लिखा हुआ है। तो ये लोग हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिल से मानने वाले, उनकी किताब और बसवेश्वर की किताब सफ़े नंबर लिख उनके, आप लोग कर्नाटक के रहने वाले हैं, मेरे हमारे पास किताब मौजूद है, अड़ल टप्पू बातें नहीं, शरण लैला मूर्त किताब सफ़े नंबर 567 में लिखा हुआ है, अल्लाह यंद्रे प्रभु यल्ला मोहम्मदम बसवा सलाम माड़ी पोदरु। अल्लाह यानी जो है ना हम जिसको प्रभु बोल रहे वो अल्लाह है बरे, और मेरे जैसे जितने भी बसवेश्वर है वो सब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सर झुकाए, उनका कलमा पढ़े बरे। ये साफ लिखा हुआ है, हमारे पास किताब मौजूद है। तो इतने खुले नशानात इनके बुजुर्ग जिनकी वो पूजा कर रहे और जिनको भगवान मान के मंदिर बना रहे और वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्द सना में है, तो बताइए कि हम जो है ना जलसे हमारे मस्जिदों के अंदर करके खुश होना चाहिए या इनके बड़े बड़े मैदानों में करना चाहिए? इसलिए हम जो है और हम यहाँ के ये जो है जो बसवेश्वर का अनुभव मंडप है वहाँ जाके हम जो है स्वामियों को समझाएं, दो दो घंटे बैठ के जो है ना हम लोग समझाएं, कई लोग जो है ना कलमा पढ़े। ये बसवेश्वर के मंदिर में यहाँ पर जो मंदिर है, मैं हमारे मौलाना कलंदर खान साहब आए थे सन 2000 में, उस वक्त जाके हम समझाए, अंदर पंडित को जो एक बच्चा देखकर भाग के आ रहे, ये दो मौलाना मंदिर में घुसे क्या, पूजा करने के ऐसे घुसे क्या, बोल के सामने टेलर की दुकान थी और मंदिर यहीं आपके शहर में चाहे ना, तो बच्चा भाग के आके दरवाजे में से झाँक के देख रहा, बड़े बड़े शमले हरे शमले जुब्बे, ये लोग जो है ना मंदिर में गए, ये क्यों गए? बोल के उन्हें देखने आया। और उस वक्त जो है ना हम वो जो पुजारी है उसको कलमा पढ़ाए, कलमा पढ़ाने के बाद जो लाइन लगाए थे पूजा के लिए दो तीन लोग उसमें से बोले, अरे पंडित को पढ़ाए हमारे को भी पढ़ाओ कलमा, बोले हम उनको भी पढ़ाए कलमा। वो देख के घबरा हो गया वो बच्चा, अगर जो है वो मौजूद है तो इस बात की जो है ना गवाही देगा शहादत देगा। तो जो है हम बाहर आते ही गले लपट के बोला, मौलाना मैं समझा तुम पूजा करने के वास्ते गए, तुम कलमा पढ़ाए तो मेरा कलेजा काँप गया, बोले हम उनकी ज़बान में समझाते, उनके बसवेश्वर का खौल जाना उनको बताते, उनकी जो है ना मोहब्बत से उनकी जो है ना किताबें बता के हम समझाते, लोग दीवानावार होकर इस्लाम की तरफ आते। तो ये ज़रूरत है, हम सिर्फ जो है ना क्योंकि ये इलाके में आप लोग जानते हैं इसलिए बोल रहा हूँ मैं, वरना हम जो है यहाँ पर मानिक प्रभु के मंदिर में जाकर जो है ना दो घंटे हम लोग समझाए। हमारे मौलाना सैयद बादशाह साहब मुबल्लिग़ इस्लाम का बयान इतना बड़ा जो है ना सूफी कॉन्फ्रेंस में हुआ, वो लोग सुन के हैरान और सजदार हो गए। बताइए सब आप लोग, हमारे मरहम अल्लाह गरीक़ रहमत फरमाए खयूम साहब कितनी मेहनत से जो है वहाँ पर हमनाबाद में मानिक प्रभु के मंदिर में टाइम निकाले, 5 मिनट का जो ना वक्त निकाले, लोग देने के लिए तैयार नहीं थे। जब बयान हुआ तो वो जो वहाँ का जो पंडित है मानिक प्रभु का, उसका नाम जो है ना ज्ञान महाराज है, वो लोग जो ना लपट गए। आप देख सकते हैं यूट्यूब पे हम जो है वो वीडियो भी अपलोड करे हुए हैं, लपट गया, हैरान हो गया कि आप लोग किस तरह जो है हमारे मानिक प्रभु के खौल सुना रहे, वेदों की बात बोल रहे हैं, पुराणों की बात बोल रहे हैं। और ये जो है मानिक प्रभु के मंदिर में हर साल जो है वहाँ पर 11वीं करते हैं मंदिर की तरफ से, जाके जो है तुम पिराने पीर के चाहने वाले हैं तो ये हवाला दे के उनको पिराने पीर की अजमत समझाओ। पिराने पीर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक थे, आपकी ग़ुलामी के लिए आप अपनी सारी धन दौलत को कुर्बान करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्रचार करें। आप भी वो काम करो, उस कलमे की तरफ आओ, उस तौहीद की तरफ आओ। कौन है समझाने वाला मुसलमान? कितना बड़ा काम, कितनी बड़ी जिम्मेदारी हमारे कंधों पे अल्लाह ताला दिया है और कितना बड़ा मैदान जो है ना हमारे सामने मौजूद है। हम करने के लिए आगे नहीं बढ़ रहे, बिल्डिंग बनाने के लिए, दौलत कमाने के लिए, कार जो है ना के करने के लिए, इसके लिए जो है ना सारी मेहनत, औलाद की, बुढ़ों की, बच्चों की, सब जो है ना औरतों की सारी मेहनत इसी के लिए है। बस यही दौड़ है इस दौर के इंसानों की, तेरी दीवार से ऊंची मेरी दीवार रहे। उन्हें 1 माले की बिल्डिंग बना तो मैं 2 माले की बनाऊंगा, उन्हें 1 कार खरीदा तो मैं बड़ी जो ना 4 कार खरीदूंगा, इसके लिए हम दौड़ रहे हैं। आर कार में भर के जा रहे, वो बंगलों में पानी जो है ना आके घुस जा रहा है क्या? सोना आज देखो विजयवाड़ा की हालत क्या है, अतराब जो है ना खम्मम हमारी जो है ना स्टेट का एक जो है ना शहर है, कितने जो है ना बिलक रहे लोग, कैसे हैरान और परेशान है लोग,
पैसा भी गया, सोना भी जो ना बह गया, औलाद जो ना बह गई। आप अगर इस्लाम का दामन पकड़ेंगे जिस तरह नूह की कश्ती को अल्लाह ताला तूफान से जो ना महफूज करा, इस तरह आपकी आल औलाद को अल्लाह ताला मौजिज़े से, करामतों से अल्लाह ताला बचाएगा, महफूज रखेगा। ये दौलत हमारे साथ आने वाली नहीं है, सब बह के जाने वाली है। हमारे साथ रहने वाली दौलत यह है, हिंदुस्तान के बड़े बड़े मंदिरों के अंदर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुबारक मौजूद है। हम जब जाके मैदान में बयान करते हैं, बड़े बड़े राजाओं के पास बानिय दीनदार अंजुमन हज़रत मौलाना सिद्दीक़ दीनदार चंद्र साहब क़िबला, बड़े बड़े चार राजाओं को जो है ना दावत इस्लाम दिए। कोल्हापुर के राजा के पास जाके आप समझाएं, हैरत ज़दा हो गया बादशाह, और आप कुरान का तोहफा जो है ना उस बादशाह को दिए। कोल्हापुर के राजा को, निप्पानी के राजा को समझाए, कलमा पढ़ के इस्लाम में जो है ना दाखिल हुआ, कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ। ऐसे जो है कई पंडितों को आप दावत इस्लाम दिए। तो ये है हकीकी मानों में वमा अरसलना का इल्ला रहमतलिल आलमीन का अमली पहलू, अमली निज़ाम, अमली काम हमारे सामने ये है। हम खाली आयत पढ़ के हमारे नबी बहुत बड़े हैं, हमारा इस्लाम बहुत चौड़ा है, हमारे जो है ना कुरान बहुत अजमत वाला है, ये सिर्फ मुसलमानों को सुलाने के लिए नहीं है। जब बड़ा है तो बड़ी मार्केट भी कायम होना चाहिए, बड़ा दावत का काम भी होना चाहिए, तमाम कौमों को समझाना चाहिए। उन्हें राम बड़े बड़े, हम इस्लाम बड़ा बड़े, कैसा मालूम होता है इस्लाम बड़ा है? जब उनके सामने जाएंगे, समझाएंगे। राम भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के गुण गाते थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का मुकम्मल तरीक़ा रामचंद्र जी की किताब में मौजूद है। निराकार इबादत करने के लिए रामचंद्र जी का आदेश है, आत्मा रामाय शांताय कैवल्य पते व नमः। वो बोलते हैं कि आत्मा पूजा करो, मूर्ति पूजा मत करो, इबादत करो। रुकू, सजदा, कायदा, ख़याम, ये सारे अरकान जो है रामचंद्र जी की किताब राम तत्व बोधामृत में लिखे हुए हैं। बताने वाला कौन है? कौन कर रहे हैं ये इबादत? मुसलमान कर रहे हैं। और ये सारे आदेश उनके किताबों में रख के वो लोग क्या कर रहे हैं? घंटा बजाते बैठे हुए। इससे बचाने वाले कौन है? ये समझाने वाले कौन है? किसके हाथों में जो है अल्लाह ताला ये जिम्मेदारी दिया? मुसलमानों के। जितनी बड़ी दौलत हमारे हाथों में है, सारी दुनिया को जन्नत नुमा बना सकते हैं, सारे इंसानों को एक जो है ना प्लेटफॉर्म पर ला के खड़ा कर सकते हैं, भाई भाई बना सकते हैं, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अयास, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। बंदे को और बंदा नवाज यानी बादशाह को और ग़ुलाम को एक सफ में खड़ा करे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस्लाम की ज़रूरत आज सबसे ज़्यादा हिंदुस्तान को है, क्योंकि यहाँ पर भेदभाव, धर्म के आपस के जो ना झगड़े, फसादात, ये सब जो है ना हिंदुस्तान के अंदर चल रहे हैं। और हमारे हाथों में रहमत का पानी है, कुरान करीम की जो है ना रहमत हमारे हाथों में है। हम जाके समझाने की ज़रूरत है। औरतों पे रहमत कर, रहम करने वाले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेवाओं को इसी हिंदुस्तान में ज़िंदा जलाया जाता था सती के नाम पर। एक औरत का मर्द मर गया तो औरत को भी ज़िंदा उसकी चिता में बिठा के जला देते थे। इसको कहते हैं सती प्रथा। आप किताबें उठाकर देखिए, इसको ख़त्म करने वाला इस्लाम है। बेवा को दूसरा निकाह करने का अधिकार नहीं था। वो विधवा जो है, अगर आज शादी हुई, आज अगर रात में मर्द मर गया तो पूरी ज़िंदगी विधवा बनके एक कोने में बैठना सर मुंडा के। ये यहाँ पर, यहाँ का जो है ना दस्तूर था, यहाँ की जो है ना प्रथा थी। इसको ख़त्म करने वाले आका इनामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने बेवा औरत से शादी किए, कई जो है ना बेवा औरतों से और जो है ना मुतल्लका जिनके शोहर छूटे थे उनसे जो है ना शादी करके इसको औरतों के ऊपर रहम फरमाए, इसको ज़िंदा करे, औरतों की जो है ना ज़िंदगी दोबारा जो है ना उनको ज़िंदगी नसीब करे। ग़ुलामों को जो यहाँ पर आदिवासी जिनको कहते हैं, श्रीडिल कास्ट कहते हैं, दलित कहते हैं, इन लोगों को शहरों में बसने की इजाज़त नहीं थी, ब्राह्मणों से रिश्ता करने की इजाज़त नहीं थी, इनको ज्ञान यानी वेद पाठ करने की इजाज़त नहीं थी। अगर ये वेद पाठ करते तो इनकी ज़बान जो है ना काट दी जाती थी। ये किसी ब्राह्मण के इलाके में आते तो इनकी गुदा, इनका जो है ना पीछे का हिस्सा जो है ना काट दिया जाता था। ये किसी बौली से पानी नहीं ले सकते थे,
ये समाज में एक दूसरे के साथ बैठ नहीं सकते थे, इनको जंगलों में रहना पड़ता था, अपने अलग जो है ना बस्तियाँ बनाना पड़ता था। इस्लाम आकर गुलामों को इमामत का हक अता किया है। काबतुल्लाह पर जब इस्लाम फतह हुआ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आला कबीले के किसी इंसान को काबतुल्लाह पे खड़ा कर सकते थे, लेकिन ये इंसानों के अंदर अफरा तो तफरीत गुलामी जो जहनियत है उसको मिटाने के लिए काबतुल्लाह पे किसको खड़ा करे? हजरत बिलाल हबशी, जिनके जिस्म पर कपड़े भी नहीं होते थे, जिनको कपड़े पहनने का तक जो है ना अधिकार नहीं था, बिलाल हबशी को काबतुल्लाह पे खड़ा करते हैं और अजान देने के लिए आप हुक्म देते हैं। तो बताइए, इंसान की वलकत करमना बनी आदमा, इंसानियत की अजमत अगर कायम किए हैं तो वाकई नामदार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वरना इंसानों को तो जानवरों की तरह बेचा जाता था, उनको कीड़े मकड़ों की तरह जो ना रोंदा जाता था, उनको जिंदा जलाया जाता था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रहमत लेके आए कुरान। आप पढ़ के सुनाओ, सिर्फ ये वाक़े औलिया अल्लाह यहाँ पर सुनाए, लाखों लोग दायरे इस्लाम में हैं आज जो कंधे से कंधा लगाकर इंसान जो आपस में मिलकर बैठ रहे हैं, ये इस्लाम का फैज़ है। इसलिए एक शायर फरमाते हैं, फैज़ किसका है इस पर भी कभी गौर किया, अपनी तहजीब का अफसाना सुनाने वाले। ये किसका फैज़ है? शाख है तुम जो है, फैज़ किसका है? ये इस्लाम का फैज़ है। एक सफ में खड़े होना चाहिए, मिलके खाना चाहिए, हर एक से रिश्ता करना चाहिए, हर एक को अपना साथी बनाना चाहिए, ये इस्लाम का निज़ाम है। तो हम जो है इन पाकीज़ा तालीमात को गैर अख़वाम के मंदिरों में, मठों में, उनके मैदानों में सुनाने की ज़रूरत है। सुनाने के लिए कोई रोक नहीं लगाए, हम खुशनसीब है। पहले जो है कलमा अगर मैदान में पेश करते तो फतरे मारते थे, आज आपको गवर्नमेंट की तरफ से आपको जो है ना परमिशन दिया जा रहा है, गांधी चौक में ठहरा आप जो है ना जलसा करके सारे धर्म के लोगों को बुला के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सुना सकते हैं, इस्लाम का पैगाम दे सकते हैं। कितनी बड़ी जो है ना हमारे लिए खुशनसीबी की बात है, कितना जो है ना खुला हुआ मैदान है, लेकिन हम जो है सिर्फ मस्जिदों के हद तक महदूद होकर रह गए। हमारे जुलूसों में सिर्फ हम ही जो है हमारे लोगों को दावतनामे बाँट रहे हैं। ये दावतनामे सिर्फ जो है हमारे मस्जिदों, हमारे जो है ना घरों के हद तक, या हमारे जो है ना ख़ानदान कबीले के हद तक जो है ना बांटने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि तमाम इंसानों तक रहमतल लिल आलमीन का पैगाम पहुंचाने का अहद करने की ज़रूरत है। और ये करेंगे तो हिंदुस्तान जन्नत निशान बनेगा। इसी से हमारी जो दौलत है, हमारी जाओ हशमत है, ये जो है ना बाकी रहने वाली है, वरना ना तुम्हारी दौलत बाकी रहने वाली है, ना तुम्हारी औलादों पर रहम किया जाएगा, ना तुम्हारे जो है ना घर महफूज रहेंगे, ना तुम्हारी औरतें महफूज रहेंगे। इन सारे चीज़ों का रूहानी इलाज अगर कोई है तो वह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो है ना रूहानी पैगाम है, कलमे तैयबा ला इलाहा मुहम्मद रसूलुल्लाह की शात है। ये अगर करते रहेंगे तो एक तो जो है यह हिंदुस्तान जन्नत निशान बनेगा, और दूसरा है कि हम पर जो होने वाली जो जुल्म और जबर की जो है जो यहाँ पर घंगूर घटाएँ वो जो है ना ख़त्म हो सकती है। बहरहाल यही पैगाम इसमें अल्लाह ताला बयान फरमाए कि जो मेलाद का महीना है हमारे लिए बहुत ही मुबारक और सादत का है। ये सिर्फ जो है ना सादत हम जो है ना महफिल मना के बैठने के लिए नहीं, बल्कि अक्वाम आलम तक पहुँचाने के लिए है। अल्लाह ताला हमसे दीन की खिदमत ले, हमारे अंदर तबलीग इस्लाम का जज्बा पैदा करे, हमारी ज़ुबानों में असर दे, और हमको जो है मैदान में काम करने की अल्लाह ताला ताकत अता फरमाए। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ाना व इय्याकुम बिल आयति ज़िक्र हकीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, सलामुन अल मुरसलीन, अलहम्दुलिल्लाह।